हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं ज़ेब्रोनिक्स के गेमिंग कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। देखेंगे कैसा है ये कीबोर्ड इस वीडियो में। जैसा कि आप देख सकते हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा प्रीमियम गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस, ये दोनों कॉम्बो मिलता है हमें इस बॉक्स के अंदर। तो हम देखेंगे कैसा है ये कीबोर्ड माउस इस वीडियो में। तो फटाफट आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप भी कोई माउस या कीबोर्ड ढूंढ रहे हैं, सर्च कर रहे हैं, तो आप इसको प्रेफर कर सकते हैं, पर पूरी वीडियो देखकर। फटाफट चलते हैं वीडियो की ओर। फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं, प्रीमियम गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो ट्रांसफॉर्मर ज़ेब्रोनिक्स का मिल जाता है। इसकी बॉडी आपको मेटलिक बॉडी मिलती है, जो काफ़ी बढ़िया बॉडी है। काफ़ी सारी चीज़ें इसमें हाईलाइट की गई हैं। इसके अंदर आपको लाइटिंग वगैरह का भी ऑप्शन मिलता है, RGB लाइट का। वो सब देखेंगे इस वीडियो में। इसकी जो DPI है वो भी काफ़ी अच्छी है, जिससे आपकी जो कीबोर्ड की, जो आपके माउस की स्पीड है वो काफ़ी फास्ट है। LED वगैरह भी काफ़ी सही यूज़ की गई है। 6 बटन्स का यूज़ किया गया है, जैसा कि आप देख सकते हैं। गोल्ड प्लेटेड USB आपको इसके अंदर मिल जाती है, जो काफ़ी प्रीमियम USB होती है। तो फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं इस कीबोर्ड को और देखते हैं कैसा है ये कीबोर्ड इस वीडियो में। जैसे कि आप देख सकते हैं, बॉक्स को हमने ओपन कर दिया है। ओपन होने के बाद अभी देख सकते हैं ये आपका कीबोर्ड और माउस देखने में काफ़ी सही है। सबसे पहले आपको ये एक लेटर मिल जाता है ज़ेब्रोनिक्स की तरफ से। ज़ेब्रोनिक्स का प्यार भरा लव लेटर है। अगर आपको पसंद हो तो ठीक है, रख लीजिए, नहीं तो इसको आगे सरका सकते हैं। इसको सरकाने के बाद आप देख सकते हैं ये आपका कीबोर्ड आपके हाथ में आ चुका है। कीबोर्ड की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, वायर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है। कीबोर्ड थोड़ा भारी भी है और काफ़ी अच्छाई से भी अभी हम देखेंगे, और इसका जो माउस है उसे भी हम निकाल लेते हैं। बॉक्स को कर देते हैं साइड में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, माउस को हमने बाहर निकाल लिया है। माउस दिखने में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, काफ़ी प्रीमियम लग रहा है, और गेमिंग कीबोर्ड के जैसे माउस होते हैं बिल्कुल वैसा ही है। इसका स्क्रॉलर ऐसा लग रहा है कि आप टायर वगैरह यूज़ कर रहे हैं, घुमा रहे हैं, ठीक है ना। राइट साइड में भी आपको बटन्स वगैरह दिए जाते हैं। टोटल्स आपको इसके अंदर 6 बटन्स दिए गए हैं, 6-7 बटन्स दिए गए हैं। टोटल इसके अंदर 7 बटन्स दिए गए हैं आपके माउस में। इसके बाद ये कीबोर्ड आप देख सकते हैं, कीबोर्ड भी देखने में काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। इसकी जो पैकेजिंग वगैरह वो मैंने हटाई, और कीबोर्ड की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। आपको कैसा लग रहा है देखने में कीबोर्ड, हमें बताइएगा। इसके बटन्स काफ़ी ज़्यादा प्यारे हैं, काफ़ी सही है। दबाने पे प्रेशर वगैरह भी काफ़ी सही मैनेज किया गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं, कुछ इस तरह का आपका जो है कीबोर्ड है। कीबोर्ड जो है, इसकी जो नीचे की बॉडी है वो पूरी तरीके से मेटल है। बटन्स काफ़ी बढ़िया दी गए हैं। बटन्स वगैरह मैंने यूज़ करे, कीबोर्ड के यूज़ करने में बटन्स काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं बटन्स वगैरह देखने में भी। आपको कैसा लग रहा है हमें बताइएगा। बाकी इसके अंदर काफ़ी सारे एक्स्ट्रा चीज़ें भी दी गई हैं, जैसे कुछ लाइटेज वगैरह दी गई है। RGB लाइट का ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है ना, जिसे आप 3 कलर और 3 डिज़ाइन में चेंज कर सकते हैं। वो भी मैं बताऊँगा आपको वीडियो में। बट अभी देख सकते हैं कीबोर्ड की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेटर है। कीबोर्ड के बटन्स वगैरह भी काफ़ी बेटर है। मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं है, ये आपका नॉर्मल कीबोर्ड है, गेमिंग वाला। तो इसके अंदर RGB का लाइट वगैरह ये सब लगा रखा है। बाकी अब बात कर लेते हैं इसके माउस के बारे में। माउस काफ़ी बढ़िया है। माउस के जो लेफ्ट राइट के पोर्शन मिल जाते हैं, ये आपके रबड़ वगैरह से बने हुए हैं। बाकी अंदर की चीज़ें मेटल से बनी गई। ये आप स्क्रॉलर देख सकते हैं, स्क्रॉलर एकदम टायर जैसा लग रहा है, ठीक है ना। आप इसको स्क्रॉल भी कर सकते हैं और बटन की तरह प्रेस भी कर सकते हैं। इससे क्या क्या होगा वो सब बताएंगे, ठीक है ना। इसके बाद ये लेफ्ट राइट करने के लिए आपको इधर पे भी बटन दिए गए हैं साइड में, जो आपके गेम वगैरह में काफ़ी काम आते हैं, अगर आप कुछ गेम वगैरह खेलते हैं तो, ठीक है ना। बाकी देख सकते हैं क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पूरी तरीके से मेटल बिल्ड है और काफ़ी सही क्वालिटी देखने को मिल जाती है। नीचे साइड में आपको पूरी मेटल की प्लेट लगा रखी है, जिससे ज़्यादा कुछ दिक्कत ना हो, आराम से एकदम फ्लेक्सिबल चले। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने इसे कनेक्ट कर लिया है हमारे लैपटॉप से। कनेक्ट करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरीके की लाइटिंग वगैरह इसमें आपको देखने को मिलती है। माउस की लाइटिंग आप देख सकते हैं, काफ़ी सही लाइटिंग है। जो इसके ऊपर का बटन आपको दिखाई दे रहा है, इस बटन से आप जो भी प्रेस करेंगे, आपका जो RGB लाइट है वो चेंज हो जाएगी माउस की। बाकी ये देख सकते हैं साइड में लाइटिंग का पोर्शन छोड़ा गया, जहाँ से आपकी लाइट बाहर आए, देखने में काफ़ी बढ़िया लगे। देख सकते हैं मैंने बटन दबाया, लाइटें ब्लिंक करने लगी, कलर चेंज हो गया। तो इस तरीके से अलग अलग डिज़ाइन, अलग अलग कलर आप इसके अंदर देखने को मिल सकते हैं, जिससे काफ़ी बढ़िया लगता है आपका माउस। तो कैसा लगा आपको ये माउस हमें ज़रूर बताइएगा। पकड़ने भी काफ़ी अच्छा है, ग्रिप वगैरह काफ़ी अच्छी मिल जाती है इस माउस की, ठीक है ना। स्क्रॉलर और लेफ़्ट राइट बटन्स भी काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। बाकी फ्रेंड्स, हम कीबोर्ड पे टाइपिंग करके भी देख लेते हैं कि टाइपिंग वगैरह कैसी होती है। जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहा होगा, स्क्रीन एक चल रही है जिस पे हम टाइप कर रहे हैं, और नीचे हमारे कीबोर्ड से हम टाइप कर रहे हैं। तो इस तरीके से हम थोड़ा टाइपिंग वगैरह करके भी टेस्ट कर लेते हैं। तो टाइपिंग वगैरह करने में भी काफ़ी बढ़िया है, काफ़ी सही जो है वर्क कर रहा है। तो आप आराम से इसके अंदर टाइपिंग वगैरह कर सकते हैं।
फ्रेंड्स जो ये कीबोर्ड माउस की प्राइस है वो है 999 रुपीज़, जो हमें मिला है, जो हमने सेल में बाय किया है। बाकी अगर आप भी इसको लेना चाहते हैं तो जाके परचेस कर सकते हैं, ठीक है ना। साइड में ऐड कार्ड में मैंने लगा दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी लगा दिया है, आप जाके वहाँ से बाय कर सकते हैं। बाकी कैसा लगा ये प्रोडक्ट हमें ज़रूर बताइएगा। काफ़ी बढ़िया है, मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। इसके जो आइट साइड वाले बटन्स हैं जिससे मैं इसे बैक और फॉरवर्ड भी कर सकता हूँ, वो मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। स्क्रॉलर भी काफ़ी अच्छा लगा, बटन प्रेस करते से ऑटोमेटिक नीचे स्क्रॉल करने लगता है, वो भी काफ़ी अच्छा लगा। RGB लाइट भी काफ़ी अच्छी लगी। आपको क्या अच्छा लगा इस कीबोर्ड और माउस में, हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। बाकी अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए भी नीचे एक बटन दिखाई दे रहा होगा जिसके ऊपर एक लाइट बनी हुई है, जो आपको दिखाई दे रहा होगा वीडियो में। तो आप जाके उस बटन को जब भी प्रेस करेंगे तो आपकी जो लाइट है वो चेंज होती चली जाएगी और आपकी जो RGB लाइट है वो नए नए तरीके से चेंज हो जाएगी। कीबोर्ड की मैंने बता दी, माउस की भी मैंने बता दिया था, माउस में किस तरीके से आपको बटन दिया जाता है जिसका आप यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड जैसे कि आप देख सकते हैं ये है इसका कीबोर्ड, ये है इसका माउस। जैसे कि आप देख सकते हैं माउस की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और आपको इसके अंदर कुछ एक्स्ट्रा बटन्स वगैरह भी मिलते हैं, जो गेमिंग वगैरह अगर आप करते हैं तो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स हैं। ये जो साइड के बटन से ये बैक और जो है फॉरवर्ड करने के लिए मिल जाता है। बाकी माउस की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। बैक साइड में आप देख ही सकते हैं पूरी मेटलिक बॉडी है बैक साइड की। और ये हमारा कीबोर्ड है, कीबोर्ड के जो बटन्स वगैरह हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी सही काम करते हैं और प्रेशर भी काफ़ी अच्छा हैंडल करते हैं। और साथ ही साथ जो आप देख सकते हैं इसकी जो मेटलिक बॉडी है, मेटलिक बॉडी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसकी मेटलिक बॉडी देखने में काफ़ी बेहतरीन लुक देती है और इसके अंदर आपको RGB लाइट भी मिलती है, जो आपने वीडियो में देखा ही होगा। कैसा लगा आपको ये कॉम्बो, हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। अगर आप भी लेना चाहते हैं इस तरीके का कॉम्बो कीबोर्ड और माउस का सेक्शन, आपको पसंद आया ये तो आप इसे जाके बाय कर सकते हैं। बाकी अगर आप चाहते हैं इससे कम प्राइस वाला कीबोर्ड और माउस का कॉम्बो बताएं तो उसकी भी एक वीडियो डली हुई है, जो है इन्फिनिक्स का हमारा कीबोर्ड और माउस, अगर आप वो परचेस करना चाहें तो कर सकते हैं। बाकी कैसी लगी ये वीडियो हमें ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।